क्या आप जानते हैं आपके मैट्रेस के अंदर क्या है? नहीं ना? देखना चाहेंगे? चलिए जानते हैं। क्राउन मैट्रेस की रिसर्च टीम ने बनाया है देश का पहला ऐसा यूनिक मैट्रेस जिसकी चारों तरफ है ट्रांसपेरेंट विंडोज, जिसके थ्रू आप देख सकते हैं स्पेशल एयर वेंटिलेशन सिस्टम के साथ डिजाइन्ड सभी लेयर्स को। इंडिया का पहला एयर कंडीशन ट्रांसपेरेंट मैट्रेस जिसमें है बॉडी पोस्चर सपोर्ट के लिए 100% प्योर विस्को फोम और है हाई डेंसिटी HR फोम, जिसकी हार्डनेस जोन्स में बनाए गए हैं मल्टीपल एयर वेंट्स जो रखते हैं मैट्रेस में प्रॉपर एयर फ्लो और परफेक्ट रेजिलियंस। क्राउन एयर कंडीशन मैट्रेस 11 साल की लंबी वारंटी के साथ। Oh, I'm flying. No, you are just on the Crown air conditioned mattress. Crown air conditioned mattress feels like air.